जो सबके अगर दुख सुख का साथी है। क्या नाम है उसका? भाई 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 दोषी जन भाई मारा ये निशान नेता अकोला चाहिए। जो अच्छा भाई गरीब था गरीब अमीर था अमीर भाई सबके आगे के लिए आई हूँ भाई सन नेता भाई पहला एक आसान नेता जो अपनी आवाज उठाने की करवा कराई हूँ ठीक। भाई हम तो सब तनुकार भाई ना कामयाब करो और भाई अगर देश में अगर कुछ करना है तो यू एक भी कर सकता नहीं और कोई नहीं कर सकता। नुका दो पार्टी होगी तिनके घर में भाई ये देखो वो तो दो पार्टी तो वह तो उनकी आपस की बात लेकिन एक यू है ऐसा है भाई जो अब विधानसभा में भी अपनी बात न उठा सका। अच्छा भाई हम तेन कहा भाई इस भाई ने एक मौका दो भाई ताकि यो भी भाई जैसे अपने देवीलाल आते वहीं के वहाँ इसमें गुण है। ठीक। इनका तो फिर अपनी पहचान बनाओगा यू। हाँ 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 हैं? हाँ ठीक। भाई ज्यादा तक ज्यादा संख्या में पहुंच कर ही ना कामयाब करो और भाई दुष्यंत के हाथ मजबूत करो। सही बात है। अच्छा के नाम लिया करे। गांव में अपनी वोट कितने की होगी इसकी? भाई गांव में तो 200 है ये बाल दो 200 वोट। आप फिलहाल दो। और गांव में पूरे में कितनी है? गांव में तो देखो भाई साहब करा कुछ फॉलो हो जाए कुछ होती नहीं क्यों कुछ दारू पी लिया कुछ अपना अवारा सही सही देखो भाई कांग्रेस भी हमने अच्छी लगा लेकिन कई ऐसे में खड़े हैं जिसमें बैन छुटकारा कर दे या कुछ या नहीं ना जाटा के लिए तो कांग्रेस भी ठीक है फिर कांग्रेस को क्यों देंगे वोट आप? रोड़ा वो क्या नहीं क्या करोड़ा नू डाक डका भाई हम भाई इनका इशार आड़ी पे इनका नरोड़ा और था कौन सा वो करनी डेट कामयाब हो क्या तो वो ही आगा है। अच्छा चलो ठीक है जी आपका प्रचार ये